नमस्ते एंड वेलकम टू इंग्लिश फॉर ऑल। आज का वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो इंग्लिश को बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हैं। प्लस ये पेरेंट्स के लिए भी है जो अपने बच्चों को स्टार्टिंग से इंग्लिश सिखाना चाहते हैं। प्लस ये उन लोगों को भी हेल्प करेगा जो अपनी प्रोनाउंसिएशन इम्प्रूव करना चाहते हैं। प्लस ये उन लोगों को भी हेल्प करेगा जो अपनी रीडिंग को कि इंग्लिश पढ़ते कैसे हैं उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं। प्लस ये उन लोगों को भी हेल्प करेगा जो अपनी स्पेलिंग्स पे काम करना चाहते हैं, जो उनमें स्पेलिंग्स की गलतियां होती हैं या उसमें एरर्स होते हैं, उसको कैसे ठीक करें, ये उन लोगों को भी हेल्प करेगा। सो विदाउट एनी डिले शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज हम करेंगे सारे जितने भी लेटर्स होते हैं इंग्लिश में उनका लॉन्ग साउंड प्लस उनके फोनिक साउंड क्या होते हैं विद एग्जाम्पल्स, उनके उदाहरण के साथ। तो सबसे पहले जो आता है वो होता है ये, इसका लॉन्ग जो कैपिटल्स में हम लिखते हैं वो होते हैं उसका लॉन्ग साउंड। तो जैसे इसका है ए, ओके, और इसका फोनिक साउंड होता है ए, एज इन एप्पल, एज इन एंट। सो ए फॉर एप्पल एंड ए फॉर एंट। हमें ए को ध्यान नहीं देना होता है, हमें फोनिक साउंड पे ध्यान देना है। तो इसका फोनिक साउंड जो होता है दैट इज ए, ओके। नाउ सेकंड इज बी, जिसको हम कैपिटल्स में पढ़ाते हैं लेकिन उसका फोनिक साउंड होता है ब, ओके, इट्स ब। जैसे ब फॉर बॉल, ब फॉर बैट, ब फॉर बैग, ओके। इसमें देखिए ए का भी फोनिक साउंड आ रहा है, ब ए बै बन रहा है, बे नहीं। सो इट्स बैट बैग, ऑलराइट। थर्ड होता है जिसको हम बोलते हैं सी कैपिटल्स में, और इसका फोनिक साउंड होता है क, ओके, यहां से क, ऑलराइट। जैसे कि कैट, जैसे कि कार, ओके, जैसे कि कैप, ऑलराइट। इसके बाद आता है दिस, जिसको हम कैपिटल्स में कहते हैं डी, और ये फोनिक साउंड होता है ड ड ड, ओके, ड। यहाँ पे वाइब्रेशंस फील कीजिए, ड, ऑलराइट। जैसे डॉग, जैसे डॉल, जैसे डक, ओके। उसके बाद आता है जो कैपिटल्स में हम इसको बोलते हैं ई, और इसका फोनिक साउंड होता है ए। ये ए एज इन एप्पल वाले से छोटा होता है, एप्पल वाला इज ए, जैसे एप्पल, ये होता है उससे छोटा ए, क्विक साउंड, ओके। जैसे कि एग, इसको मैं अगर एग बोल दूंगी तो गलत हो जाएगा, तो ए है इसमें, सो दिस इज एग, ओके, एग, राइट। तो ये और ए में हम ज्यादातर कंफ्यूज होते हैं, वो हमें नहीं करना है, दैट इज ए एंड दिस इज ए। अगला होता है जिसको हम कैपिटल्स में कहते हैं एफ, और इसका फोनिक साउंड होता है ओके, फ, जैसा हिंदी में फ, लेकिन इसमें अ नहीं देते हैं हम, वो अगला जो इसके साथ लेटर जुड़ेगा उसका साउंड आ जाता है। सो इट्स, आप लोअर टीथ और लिप यूज कर रहे हैं एंड इट्स फ नहीं बोलेंगे, इट्स ओके। जैसे फैन, जैसे फिश, तो ये हुआ आपका। अगला हुआ जिसको हम कैपिटल में कहते हैं जी, और इसका फोनिक साउंड होता है ग, ग। जैसे गन, जैसे गर्ल, ओके। इससे नेक्स्ट होता है जिसको हम कैपिटल में कहते हैं एच, इसको कैपिटल में एच नहीं कहते हैं, इट्स एच, और इसका जो फोनिक साउंड होता है दैट इज हवा बाहर की तरफ निकालना, जैसे हट, हट, और हेन। तो इसका साउंड हिंदी के ह से सिमिलर होता है, आपको पूरी हवा बाहर देनी है, ह, ओके, हट, हेन, लाइक दिस। उसके बाद आता है आपका जिसको आप कैपिटल्स में पढ़ते हैं आई,
आई नहीं, इट्स आई। और इसका जो फोनिक साउंड होता है वो होता है ई, छोटा सा ई, जैसे कि इंक, राइट, जैसे कि इग्लू। तो इसका जो साउंड होगा वो ई नहीं है, स्मॉल शॉर्ट साउंड है, एंड दैट इज ई, राइट। उसके बाद आता है जिसको हम कैपिटल में पढ़ते हैं जे, और इसका फोनिक साउंड होता है ज, ज, जैसे जग, जैसे जैम, ओके। ज नहीं होता है, ये ज होता है, ज साउंड। नेक्स्ट हुआ आपका जिसको हम कैपिटल में पढ़ते हैं के, और इसका फोनिक साउंड होता है अगेन क, सिमिलर टू सी का फोनिक साउंड, क, ठीक, क, जैसे काइट, जैसे किंग, ओके। सो दिस इज क। ना उसके बाद आता है आपका जिसको हम कैपिटल्स में पढ़ते हैं एल, और इसका फोनिक साउंड होता है ल, इट्स ल, जैसे के लैम्प, जैसे के लायन, ओके। उसके बाद आपका आता है जिसको हम कैपिटल्स में बोलते हैं एम, और इसका फोनिक साउंड होता है म, म, जैसे मैन, जैसे मैट, ओके। उसके बाद आपका आता है एन, फोनिक साउंड न, नाक से न, न, जैसे के नोज, जैसे के नो, नो, ओके। उसके बाद आता है जिसे हम कैपिटल्स में बोलते हैं ओ, ओ। इसका फोनिक साउंड होता है, उसमें आप थोड़ा सा ज्यादा मुंह खोलेंगे, और वो होता है ओ, ओके, ओ, जैसे ऑरेंज। इसको आप ऑरेंज कहेंगे तो वो गलत हो जाएगा, इट्स ऑरेंज, ऑलराइट। सो इट्स ओ, ऑरेंज। उसके बाद आता है पी, जिसको हम कहते हैं, और इसका फोनिक साउंड होता है प, ओके, इट्स प। हिंदी और इंग्लिश में क्या फर्क हुआ? हिंदी और इंग्लिश में ये फर्क है कि जो इंग्लिश के आपके जो मूवमेंट्स होते हैं ना वो सॉफ्ट होते हैं, हिंदी में आप इसको ऐसे बोलते हैं पा, तो आप लिप्स को बहुत ज्यादा टाइट करके बोलते हैं प। इसमें आप बहुत सॉफ्ट रखते हैं अपनी मूवमेंट्स को, एंड इट इज प, इट्स नॉट प, इट्स प, जैसे पेन, जैसे पिग, ओके। उसके बाद आता है आपका जिसको हम कैपिटल्स में बोलते हैं क्यू, और इसका जो फोनिक साउंड होता है वो क नहीं होता है, इट्स क्व, ओके, नॉट क, क्व, क्व, जैसे क्वीन। इसका जो साउंड आप क्व लेते हैं, क्वीन, ओके, क्विल्ट, ऐसे। इसके बाद आता है आपका जिसको हम कहते हैं आर, ओके। अब आर हिंदी के और इंग्लिश के आर में भी फर्क है। इसमें जो आपका होता है, इसमें आपकी जो टंग की ये टिप होती है उसको आप जब ऊपर पैलेट पे टच करेंगे ऊपर की तरफ, तो उसको हल्का सा ट्विस्ट करते हैं, हम मोड़ते हैं, एंड इट्स नॉट र, ऐसे नहीं बोलेंगे, इट्स र, ऊपर की तरफ र, ओके। सॉफ्ट होता है, अगेन आप इस पे ज्यादा स्ट्रेस नहीं देंगे, र नहीं बोलेंगे, इट्स र, इट्स आर, और इसका फोनिक साउंड हुआ र, जैसे रैट, जैसे रेन, ओके। रेन नहीं, रैट नहीं, इट्स र, ओके। इसके बाद आता है एस, और एस का जो फोनिक साउंड होता है वो होता है ओके। दांतों को पूरा आप लिप्स जो होंगे उसके सेंटर में लाके एयर बाहर की तरफ हवा छोड़ेंगे, और ये बनेगा आपका में बहुत ज्यादा गलतियां होती हैं, कई लोग स को श कह देते हैं, श को स कह देते हैं, लेकिन स की जो आपकी वो बनेगी वो ऐसे ही बनेगी, दांतों के बीच में आप टंग लाके हवा बाहर की तरफ, श में ऐसा नहीं होगा। सो इट्स जैसे सन, ओके, आया ना स का आवाज, सन, स फॉर सन, और स फॉर सैम, ये नाम होता है सैम, सम, ओके। नेक्स्ट होता है आपका जिसको आप कैपिटल में कहते हैं टी, और इसका साउंड भी अगेन
हिंदी की तरह ट नहीं होगा, सॉफ्ट साउंड, इट्स ट। ऑलराइट, ट एज इन टाइगर, ओके, एज इन टेंट। तो दोनों में सॉफ्ट है, देखिए, टाइगर एंड टेंट। उसके बाद आता है आपका, जिसको हम कैपिटल में कहते हैं यू, और इसका फोनिक साउंड होता है अ, ओके, जैसे अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, इसको यूम्ब्रेला नहीं कहते हैं। कहीं कहीं इसका लॉन्ग साउंड भी यूज होता है, बट इसका फोनिक साउंड इज अ। नेक्स्ट होता है आपका, जिसको आप कैपिटल में बोलेंगे वी, और इसका फोनिक साउंड होता है व, हिंदी का व, टीथ लोअर लिप उससे टच करके व, जैसे वैन, ओके, जैसे वेम्पायर। नेक्स्ट आपका होता है जिसको आप कहते हैं W, और इसका फोनिक साउंड होता है व। आप इसमें टीथ यूज नहीं करेंगे, ये ज्यादातर ओ जैसा आपका फॉर्मेशन है, पास में लिप्स लाके पीछे की तरफ व। तो इसमें और V साउंड में फर्क होता है, V इज व एंड W इज व, जैसे वॉर, जिसका मतलब युद्ध होता है, जैसे वाटर, जैसे जिसका मतलब पानी होता है। सो इट्स व। अगला आपका आता है एक्स, जिसको बोलते हैं, और इसका साउंड क्या होता है? इसका साउंड होता है स, स, थोड़ा सा हल्का सा क एंड देन स, जैसे एक्स, एक्स, ओके। इसका जो फोनिक साउंड है वो हमेशा पीछे की तरफ जब आएगा तभी यूज होता है, जैसे मैक्स, मैक्स। तो उसको मैस नहीं बोलते हैं, उसमें क जुड़ा हुआ होता है, इट्स मैक्स, ओके। अगला आपका होता है जिसको हम कहते हैं वाई, और इसका फोनिक साउंड होता है य, जैसे येलो, जैसे य। इसको कई लोग ईयर बोलते हैं, ईयर वो हुआ जो ई से शुरू हुआ और जिसका मतलब कान हुआ, लेकिन साल जो वाई से शुरू हो रहा है उसमें आप य का साउंड देंगे एंड इट बिकम्स ईयर, नॉट ईयर, इट्स ईयर, क्योंकि इसमें य जुड़ा हुआ है। एंड लास्ट इज, जिसको हम कैपिटल्स में Z भी बोलते हैं और अमेरिकन में इसको Z कहते हैं, इसका फोनिक साउंड होता है ज, ज के नीचे बिंदी हिंदी में, ओके। सो इट्स ज, जे क्या था? ज, और ये है ज, ज, जैसे जीब्रा, ओके, जैसे जिप। तो ये हुए आपके सारे फोनिक साउंड्स और लॉन्ग साउंड्स जो थे। एक बार फोनिक एक साथ सारे बोल लेते हैं, देखिए, ए, ब, क, ड, ए, फ, ग, ह, इ, ज, क, ल, म, न, ओ, प, क्व, र, स, ट, अ, व, व, स, य, ज। तो ये हो गए आपके सारे फोनिक साउंड्स। अब ये आपको कैसे रीडिंग में हेल्प करेंगे? जैसे ये वाला वर्ड देखिए, इसमें इसका मैंने आपको साउंड क्या बताया? इसका साउंड है ज, तो ये आपने ज लिख लिया नीचे, ठीक है, ज। फिर उसके बाद इ, इ, तो ज और इ जुड़ के बना जी, जी, और फिर है प, जिप। ऐसे ही आपको बोले जिप की स्पेलिंग लिखिए, तो आप देखेंगे ज, इ, प, तो पहले आएगा जेड, फिर आई एंड देन पी, और वो बन गया आपका जिप। इसीलिए फोनिक साउंड जरूरी होते हैं, क्योंकि उस रीडिंग में प्लस स्पेलिंग्स में सिर्फ फोनिक साउंड्स ही यूज होते हैं। तो आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स को अलग करेंगे, ताकि फिर हम आर्टिकल्स पे आए। तो ये बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलेगा, जैसे कि बिल्कुल स्टार्टिंग से सिखाते हैं। कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम्स है, नो दिक्कत एट ऑल, राइट इन द कमेंट सेक्शन, और मैं उसको आपको नेक्स्ट वीडियो में समझा दूंगी। टिल देन यू टेक केयर एंड बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।